जी तो दोस्तों, इस रेफ्रिजरेटर से दो मरे हुए ये चूहे निकले हैं, क्योंकि उन्होंने इस रेफ्रिजरेटर में घर बना लिया था। और आप देख सकते हैं कि किस कदर उन्होंने अपना इसमें अपना शॉपिंग बैग जो हैं उनको इसमें घुसा के उन्होंने अपना घर बनाया हुआ था। दोस्त लोग ख्याल नहीं करते कि हमारी फ्रिज जो है वो उसकी सफाई का ध्यान नहीं रखते, और जब रेफ्रिजरेटर की गैस लीक हो जाती है तो लोग कहते हैं कि यार कारीगर जो था ना उसने काम नहीं सही किया पहली बार, इसलिए दोबारा ख़राब हो गई है। इसको पहले मैंने बनाया था, इस जगह पे मैंने इसके मैजिक लगाई थी। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहीं पे मैजिक मैंने लगाई थी इस जगह पे, और इसके अंदर चूहों ने अपना घर बनाया हुआ है। और इस जगह पे उन्होंने अपना जो रेफ्रिजरेटर का एवेपोरेटर था उसको उन्होंने अंदर से खा लिया होगा। उस जगह से उन्होंने डैमेज कर दिया इन चूहों ने, और खुद भी शायद ये करंट लगने की वजह से ये मर चुके हैं। और जो घर वाले थे उनका पता नहीं कैसे गुजारा होता रहा है, उनको पता नहीं क्यों नहीं पता चला कि इसमें चूहे मर गए हैं। और इतनी स्मेल जो है वो चूहे मरने की आती है, लेकिन पता नहीं उनको क्यों नहीं इसकी स्मेल आई, और क्यों नहीं उन्होंने देखा कि ये हमारे घर से स्मेल किस चीज़ की आ रही है। दोस्तों, रेफ्रिजरेटर को रिपेयरिंग करने के दौरान इस तरह के मामलात अक्सर देखने को मिलते हैं कि अक्सर चूहे जो हैं वो फ्रिजों में इस तरह सुराख करके रहना शुरू कर देते हैं। और एक दफ़ा तो एक रेफ्रिजरेटर में, एक फ्रिज में सांप रहना शुरू कर दिया, सांप ने। तो जब उनकी फ्रिज ने कोई मसला किया तो उन्होंने मैकेनिक को बुलाया। तो जब मैकेनिक ने आगे हाथ किया तो सांप ने आगे से, जिस तरह सांप की आवाज़ होती है उस तरह सांप ने जब किया ना, तो मैकेनिक उठ के भाग गया और उसमें से सांप को निकाल के उन्होंने फिर मारा, घर वालों ने मिलजुल के। तो फिर कारीगर ने जो फ्रिज को हाथ लगाया और उसका जो भी मामलात थे उनको हल किया। आप देख सकते हैं कि मुसलसल मैं कितनी देर से इसमें पानी चला रहा हूँ और ये जो फ्रिज है वो साफ कर रहा हूँ। इस कदर अंदर से फ्रिज जो है वो गंदी हो चुकी थी। इन चूहों को गुसल दे के हम बाहर फेंक देंगे।
अभी ऊपर से मैं धो रहा हूँ तो इनको भी नीचे से गुसल मिल रहा है।